दोस्तों कैसे आज इस लड़की ने अपनी इज्जत बचा ली। दरअसल दोस्तों इस लड़की की सहेली की आज शादी होती है और इसने अपनी दोस्त से कहा था हम तुम्हारी शादी में एक डायमंड की अंगूठी पहन के आएंगे। और आज ही इसकी दोस्त की शादी है और इसके पास इतने पैसे नहीं हैं जिससे ये डायमंड रिंग ले सके। तभी इसके दिमाग में एक आइडिया आता है और ये घर पर ही डायमंड रिंग बनाने लगती है। यकीन मानो इससे पहले अपने ऐसी रिंग नहीं देखी होगी उसे देखने से पहले। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और ये क्या दोस्तों, इसने तो इतनी खूबसूरत डायमंड रिंग बनाकर तैयार कर दी।